देखो भाई आपको नई चीज बताता हूँ, इधर करके बता रहा। सुनाई दे रहा है? ये मुट्ठी खोलने बंद करने में भी इसका टक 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 की आवाज आ रही है। अरे भाई इसको क्या हो गया, इसकी हड्डी उड्डी तो नहीं भाई ऐसा कुछ नहीं है। बेसिकली अपने जॉइंट्स के बीच में एक साइनोवियल फ्लूइड होता है, तो उस फ्लूइड में कार्बन डाइऑक्साइड, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन की मात्रा पाई जाती है। जब भी आप अपने जॉइंट्स को क्रैक करते हो, फोल्ड करते हो, तो गैस इज रिलीज। जब गैस रिलीज होती है, बबल फॉर्म होते हैं और टक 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 की आवाज आती है, जैसे आप वीडियो में देख रहे हो। हाँ, आपको पेन हो रही है, तब आपको ध्यान देने की जरूरत है। डॉक्टर को जरूर दिखाएं। कोई भी व्यू पॉइंट है और इसके पीछे कोई और रीजन है, जरूर कमेंट करें, क्योंकि नॉलेज इज पावर, शेयरिंग इज केयरिंग। करना मत भूलना मुझे @fitnessbyKBB। थैंक यू सो मच।